क्यों बे कुत्ते के बच्चे, तुझे गोली चलानी जरूरी थी? अबे तो तू ही तो कह रहा था मार मार, बाप से पैदा माँ से पैदा तो मार, और रियलिटी भी तो लगनी चाहिए थी, तो मैंने मार दी। अबे तो मैं एक्टिंग कर रहा था कुत्ते, एक्टिंग तुझे समझाया तो था पहले ही। खैर छोड़, एक काम अच्छा हो गया, नौकरी पक्की हो गई। ओफो, देख रहा हूँ नाटक इनके, ये होते हैं मालदारी के चोचले। कितनी आराम से सो रही है अस्पताल के अंदर, फिर भी मार्क्स नहीं हटा रहा है कुत्ता।